I'm a dietitian Nidhi Agarwal. In the diet, I blend Ayurveda. मैं आपसे बहुत खुश हूं और आपको कभी नहीं छोड़ूंगी। मैं डॉक्टर साहब निधि अग्रवाल की मैं बहुत सराहना करता हूँ। उसके बात करने के तरीके से बंदा वैसे ही ठीक हो जाता है। Join Mira Dietitian and stay fit and fit. Today we are back again with one more happy client review. So today we will focus upon the minor things of the problems of our life. We always focus upon sugar, BP, thyroid, hypertension, but we forget the other minor things in our lifestyle. जैसे कईयों को साइनस का प्रॉब्लम रहता है, कईयों को कफ रहता है थ्रू आउट द ईयर, so they get problem with that also. Some people have a migraine, headache issue. So today our focus is on headaches and the cough, which my client, her name is also Nidhi, and she will share her review with us. So how a diet can help to cure these things also. So let's see what is her review and how is she feeling and what she want to tell us all. Yeah. Hi, how are you? I'm fine, ma'am. How are you? I'm good. So how you felt? आपको क्या बेटर लगा? जो मैं आपकी प्रोफाइल देख पा रही हूँ कि आपको एसिडिटी रहती थी, हेडेक रहता था एंड Yes, ma'am. आपके गैस्ट्रिक बहुत ज्यादा होता था, गैस्ट्रिक। अच्छा, तो आपको क्या बेटर लगा? आप क्या बोलना चाहोगे? मैम, मुझे बहुत फ्रीक्वेंटली एसिडिटी और स्टमक अपसेट नहीं बट गैस्ट्रिक की वजह से पेन होता था, जिसकी वजह से मुझे हेडेक होता था। एंड टच वुड लास्ट 3 मंथ से मुझे वो हेडेक मेरे पास नहीं आया, जबकि ऑनलाइन क्लासेस भी ले रहे हैं, लैपटॉप पे कंटिन्यूएशन में वर्क है, बट वो एक जो अनकंफर्टेबलनेस होती थी वो नहीं है। मुझे बहुत बेटर, मतलब बहुत बेटर कि इट इज परफेक्टली फाइन, इट सीम्स फाइन टू मी। सो दैट्स ग्रेट। और आपको कफ की भी बहुत प्रॉब्लम रहती थी? विंटर्स में मुझे हमेशा, अगर एक बार मुझे कफ हो गया तो वो मुझे काफी टाइम तक रहता था, फिर वो अपने आप जाके ठीक होता था, मेडिसिन लो, डॉक्टर को दिखाओ। बट अभी जब से मैंने आपको ये बताया है कि मुझे कफ की भी प्रॉब्लम है, तो आपने मुझे जो भी चीजें पीने के लिए दी है, काढ़ा दिया है, मुझे उसमें ऐसा लग रहा है कि 99% तक वो क्योर हो गया। जो 1% बच भी गया होगा अगर, तो वो भी इट विल बी क्योर। सो दैट्स सो नाइस। मैं रिव्यू आपका बीच में ले रही हूँ, अभी आपकी डाइट कंप्लीट नहीं हुई है and you are on a journey with us. So उसमें what can we give the motivation to our there are lot of people out there कि what power does a diet or a food has? एग्जैक्टली मैम, एक्चुअली जब भी डाइटिंग का सोचती थी, मुझे लगता था पता नहीं भूखे रहना पड़ेगा, कैसे खाना होगा। और अभी मैं जो आपने मुझे डाइट दी है, मुझे लगता है ये भी खाना है, वो भी खाना है, इतना सारा मैं कैसे खाऊं। एंड मतलब मुझे जैसे बार बार भूख लगती है, मुझे ये हैबिट है, वो भी मेरा वो इंटरमीडिएट फास्टिंग से इतना अच्छा फील हुआ है मुझे। वो भूख लगने का वो जो होता है ना, नहीं खाना है, अगर भूख लग रही है और नहीं खाया तो गैस बन रही है, फिर हेडेक हो रहा है, वो सब मेरा बहुत, मतलब वो ठीक हो गया बिल्कुल। और मैं सबको रेकमेंड करूंगी कि दे शुड एटलीस्ट ट्राई वंस। देखो, सबका अपना एक्सपीरियंस होता है और आपका एक्सपीरियंस भी अच्छा होगा। मतलब ऐसा नहीं होता है कि मुझे लग रहा है कि यार ये नहीं खाना, वो भी नहीं खाना। आई एम ईटिंग ऑल द फ्रूट्स। पपाया मैंने कभी नहीं खाया था, मुझे उसमें से एक स्टिंकिंग स्मेल आती थी कि पता नहीं अजीब सी स्मेल है, बट जब आपने मुझे दिया और मैंने खाया एंड आई रियली लाइक्ड इट। मतलब एक ऐसे ही मैंने सोच रखा था कि अच्छा नहीं होता है। तो आपका एक रिव्यू था, आपने कहा था कि डाइट में बहुत डिफरेंट चीज़ें मिल रही हैं एंड एवरीबडी इन योर फैमिली इज एंजॉयिंग। एग्जैक्टली, यू वोंट बिलीव, मेरी मदर इन लॉ भी मेरे साथ खाती थी, तो वो हर एक चीज को खा के बोलती थी ये हाँ ये अच्छा है, इसको ऐसे बना सकते हैं, ऐसे बना सकते हैं। तो लिटरली शी वाज हैविंग द सेम डाइट व्हाट आई वाज हैविंग एंड शी वाज एंजॉयिंग दैट। और हम यूट्यूब पे रेसिपीज चेक कर रहे हैं कि हम कैसे इसको और क्या किस तरीके से बना सकते हैं। तो वी आर रियली एंजॉयिंग दैट। So that's nice. Anything else you would like to share with us? मैम, सी डाइटिंग के लिए ना सबको एक मिसकंसेप्शन रहता है कि पता नहीं क्या खाने को देंगे, क्या होगा, बट रियली मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। मुझे अच्छा लग रहा है खाना। वेट लॉस हो रहा है, इट इज़ नॉट कि वेट लॉस नहीं हो रहा, इंच लॉस हो रहा है एंड आई एम फीलिंग वेरी गुड कि मुझे कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं कि यू आर लुकिंग, योर फेस हैज श्रैंक, यू आर लुकिंग सो स्लिम। निधि, तेरा तो पेट ही गायब हो गया है। तो आई एम एंजॉइंग दैट
एंड दो एक्सरसाइज भी मैं कर रही हूँ, बट आई फील कि सिर्फ एक्सरसाइज के नॉट हेल्प। एक्सरसाइज से अगर आधा हो रहा है तो आधा डाइट की वजह से हो रहा है, एंड वो डाइट ऐसा नहीं है कि मुझे भूखा रहना पड़ रहा है। मुझे लग रहा है ये बहुत ज्यादा है। मैं रोज सोचती हूँ इस बार मैम को बोलूंगी ये नहीं खा पा रही हूँ, एंड आई एम लाइक एंजॉयिंग इट, सीरियसली आई एम So एंजॉयिंग। that's nice. In fact, आपका एक पॉइंट जो आई वुड लाइक टू हाईलाइट टू एवरीबडी कि इनको कफ बहुत टाइम से, आप बताएंगे कब से रहता है? एज आई नो इट्स सिंस लॉन्ग. यस, मतलब अगर विंटर्स आए और मुझे कफ हो गया एक बार तो वो रहता है, वो पूरी विंटर्स में मुझे थोड़ा सा ऐसे कफ आता रहता है। खांसी नहीं होती है लेकिन कफिंग हमेशा रहती है, और वो मेरा बहुत अच्छा हो गया। So बहुत अच्छा हो इनका ये That is not फैक्टर there. कफ इज रिड्यूस्ड टू 0.1% it's left and we are still working on it, and Yes. she is still continuing diet with us. So what I want to explain you कि मैं अपनी डाइट में आयुर्वेदा ब्लेंड करती हूँ, जिससे नेचुरल रेमेडीज से, there is no medicine, and with the natural remedies how a particular problem of a body, whether from sugar or BP or thyroid or any your system which how it react, जैसे कफ हो गया या आपका माइग्रेन हो गया, as she said इनको एसिडिटी बहुत ऐसे गैस रहती थी जिससे इनका हेडेक बहुत ज़्यादा रहता था, तो इट ऑल गॉट क्योर्ड by just following the diet, and she's following us, it's not even 3 months, and she will still continue, but in between I thought to take her review so as to motivate everybody around us that it's not a diet which is something आपको भूखा रहना पड़ता है. We give you everything you want to eat, cheat भी मिलती हैं आपको every week, and Yes. you Yes. enjoy your food, and most important आपकी बॉडी उसको पॉजिटिव फीडबैक देती है. यू फील गुड फ्रॉम इनसाइड, एंड व्हेन समबडी कॉम्प्लीमेंट्स यू, डेफिनेटली आपका हैप्पीनेस लेवल एंड द कॉन्फिडेंस बूस्ट अप टू द 7th sky. Exactly. So thank you so much, Nidhi, for coming today with us and giving your precious time and review also. So thank you Thank you, so ma'am. much.